आपका लैपटॉप पीछे से एकदम और आगे से एकदम गर्म हो जा रहा है और आप जब लैपटॉप चला रहे हो, यूज कर रहे हो, तो आपका फैन एकदम लाउड हो जा रहा है, वॉइस कर रहा है, या फिर फैन बहुत ही तेजी से चल रहा है। तो वो क्यों होता है, तो मैं आज के वीडियो में मैं बताने वाला हूँ मेन 3 रीजन की वजह से, जो कि आपका जो है फैन एकदम ही फास्ट चलने लगता है और उसके बाद आपका साथ ही साथ आपका लैपटॉप भी जो है वो हीट हो जाता है आगे से। जहाँ ये आपका टच पैड है वो और कीबोर्ड सारा आपका हीट हो जाता है। वो 3 चीजों की जो मैं बात कर रहा हूँ, वो 3 चीज ये है कि आपका लैपटॉप में डस्ट जाम हो जाता है। तो इस चीज से आप समझ ही गए होंगे, अगर आप ओपन एरिया में लैपटॉप यूज कर रहे हो या फिर अगर आप बाहर बहुत ही ज्यादा ट्रैवल कर रहे हो लैपटॉप लेके, तो आपके लैपटॉप में पक्का है कि आपके लैपटॉप में डस्ट आपको दिखेगा नहीं, बट वो जमा हो जाएगा। तो ये एक डस्ट जाम रहता है। एंड दूसरा, वेंटिलेशन प्रॉब्लम। वेंटिलेशन मतलब आपके लैपटॉप को प्रॉपरली एयर नहीं मिल पा रहा है, आपका लैपटॉप प्रॉपर ब्लॉक हो जा रहा है। वो बेसिकली कैसा होता है, अगर आप पिलो में या फिर आप अगर बेड में लैपटॉप को यूज कर रहे हो, तो वो कैसा है, नीचे से ये ब्लॉक हो जाता है, तो उसको पूरा एयर बाहर जाने का कुछ रास्ता ही नहीं है, तो वो प्रॉपर ब्लॉक हो जाता है। तो ये एक वेंटिलेशन प्रॉब्लम भी रहता है। और उसके बाद हमारा थर्ड जो चीज है वो आपका है सीपीयू प्रोसेसर यूजेस। तो सीपीयू प्रोसेसर यूजेस में ऐसा है कि आप कोई भी हैवी सॉफ्टवेयर आपके इसमें यूज कर रहे हो, तो ये आप हैवी सॉफ्टवेयर अगर आप यूज करोगे, मतलब जैसा आपका रैम्प है का लिमिटेशन उतना है, बट आप लिमिटेशन से ऊपर जा रहे हो, तो लैपटॉप तो हीट होना ही है। तो मेन रीजन ये होता है एक लैपटॉप का हीट होने के लिए कि आप जो है उसके यूजेस के ऊपर आप उसको इस्तेमाल कर रहे हो। तो ये चीजें नहीं करना चाहिए, जितना उसका कैपेसिटी है उस हिसाब से वो लैपटॉप को यूज करना चाहिए। अगर आपका i3 इंटेल का प्रोसेसर है और इसमें आप वैलोरेंट और GTA जैसे गेम खेल रहे हो, तो ऑब्वियस ही बात है आपका वो लैपटॉप ठंडा थोड़ी रहेगा, वो तो बहुत गर्म होगा ही उसको मतलब संभालने के लिए। या फिर आप कोई वीडियो एडिटिंग कर रहे हो, प्रीमियर प्रो या OBS स्टूडियो से रिकॉर्डिंग कर रहे हो, तो उसमें भी आपका लैपटॉप का फैन भी एकदम तेज चलेगा और फैन भी तेज चलेगा और वो हीट भी होता है। फैन तेज क्यों चलता है, क्योंकि आपका लैपटॉप हीट होता है, तो उसको प्रॉपर मेंटेन करने के लिए। तो इसी में बहुत सारा लैपटॉप का बहुत इशू भी निकलता है। अब ये चीज़ों को कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं, तो वो देखते हैं हम। तो मेरा वो 3 सोल्यूशन ये है कि आपके अगर लैपटॉप में कोई भी अनवांटेड ऐप है जिसका आप यूज़ नहीं कर रहे हो और आपके लैपटॉप के कैपेसिटी से बाहर है वो सॉफ्टवेयर, तो उसको आप तुरंत ही डिलीट कर दो या एंड टास्क कर दो। सिंपली आपको आपके लैपटॉप के टास्क मैनेजर सर्च कर लेना है। आपके सर्च में टास्क मैनेजर में आप जैसे ही जाओगे, उधर आपको ऊपर टास्क मैनेजर में आपको सारे जितने भी आपके सॉफ्टवेयर है और कितने कितने रैम के कितने जीबी के हैं एंड कौन सा अभी करंट में रन हो रहा है, तो उधर आपको सारा दिख जाएगा। तो उधर से आपको एंड टास्क कर लेना है, उधर से डायरेक्ट बंद कर लेना है। और उधर आपको डिलीट करने का भी ऑप्शन मिलता है, तो आपको उधर से आपका जो प्रोग्राम सॉफ्टवेयर है वो डिलीट कर लेना है, ठीक है। और दूसरी चीज आपके लैपटॉप को जो है ना, आपका लैपटॉप में जैसे डस्ट हो जाता है, जस्ट मैं आपको दिखाता हूँ कैसा डस्ट ओपन करने आता है एंड आप लैपटॉप को साफ कर सकते हो। तो इसका एक किट आता है लैपटॉप मतलब क्लीनिंग किट, तो वो आप ले सकते हो। बहुत ही मिनिमम प्राइस का रहता है, 250-300 का रहता है। तो एक लैपटॉप का क्लीनिंग किट ले सकते हो जिसमें आप आपके कीबोर्ड को भी साफ कर सकते हो वो ब्रश से, और उसी के साथ साथ आप उसके अंदर की चीज़ों को भी इधर ओपन करके आप अंदर का जस्ट आपको डस्ट हटाना है, तो वो चीज़ें आप कर सकते हो। मैंने वो पॉइंट बोला था ना आपको कि आपका लैपटॉप जो है आप कभी भी प्रॉपर जगह पे यूज नहीं करते हो। बहुत जन बेड पे यूज करते हैं या बहुत जन पिलो पे यूज करते हैं, पिलो के ऊपर, तो वो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। इसके लिए आपको सिंपली कूलिंग पैड आता है, तो बहुत सारे कंपनी से के तरफ से कूलिंग पैड बहुत ही अच्छे अच्छे निकले। तो इसमें फैन वाला भी है, जरूरी नहीं कि आप फैन वाला ही कूलिंग पैड लीजिए, आप नॉर्मली सिंपल बेसिक वाला भी कूलिंग पैड ले सकते हैं। तो ये हमारा सर्कल ब्रांड के तरफ से रहता है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो आप वो लिंक पे जाके बाय कर सकते हैं। नॉर्मली आपको 150, 200, 250 तक का कूलिंग पैड आपको दिख जाएगा, जैसा आपको कूलिंग पैड चाहिए। इसमें लाइटिंग वाले भी आ रहे हैं, तो इजीली आप कूलिंग पैड ऐसा रख के आप इसके ऊपर लैपटॉप आप यूज कर सकते हो। या फिर अगर कूलिंग पैड आपको नहीं लेना है, तो ऐसा जैसा ये क्लीन सरफेस है, क्लीन टेबल सरफेस, उसमें आप लैपटॉप यूज कीजिए ताकि आपका जो नीचे का एयर फ्लो है वो प्रॉपरली हो। तो ये चीजें आप ध्यान रखिए, तो आपका लैपटॉप कभी भी हीट नहीं होगा, कभी भी आपका फैन जो है वो लाउड नहीं होगा।
कभी भी। और आप जो आपका सॉफ्टवेयर है वो बहुत ही कम यूजेस करिए आपके लैपटॉप के हिसाब से, ओवरलोड आप अपने लैपटॉप का मत दीजिए। तो बस आज के वीडियो में मुझे यही बताना था। तो आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो मेरे वीडियो को जस्ट एक लाइक कर दीजिए, एंड आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय एंड सी यू गाइस।